दोस्तों नमस्कार। सर्दी के मौसम में ज़ुकाम वगैरह फैलना एक आम बात है और ज़ुकाम से बहुत ही लोग परेशान रहते हैं। और जिनको साइनोसाइटिस होता है वो और भी ज़्यादा परेशान रहते हैं, जिनको कि सांस लेने में बड़ी दिक्कत होती है और सर में दर्द होता है, सर में भारीपन रहता है, नाक से सांस ठीक से नहीं आती है। इसका कारण होता है सर के अंदर कफ का इकट्ठा हो जाना। हमारे साइनस एरिया ये अपना अपना साइनस एरिया है, इसमें जो है कफ इकट्ठा हो जाता है। तो उसकी वजह से जो है बहुत सारी तकलीफ़ें शुरू हो जाती, सर दर्द, जुकाम वगैरह। तो इसको ठीक करने के लिए प्राकृतिक चिकित्सा में एक बहुत ही अच्छा उपाय है जिसको हम जलनेती कहते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जलनेती से किस तरीके से लाभ आप ले सकते हैं। वैसे तो डाइट को सुधार करके भी इसको ठीक किया जा सकता है। कारण ये कि जब हमारी डाइट के अंदर स्टार्च वाली चीज़ें अधिक होती है, हम अधिक मात्रा में स्टार्च वाली चीज़ें खाते हैं, तभी ये जुकाम बनता है। क्योंकि स्टार्च जो आप जानते हैं कि वो भी माड़ का ही एक रूप है। तो जुकाम भी उसी प्रकार से हमारे उसमें माड़ के रूप में जम जाता है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि जलनेती से किस तरीके से लाभ लिया जा सकता है। ये है जलनेती का लोटा और इस लोटे से जो है एक नाक से पानी डाल करके और दूसरे नाक से पानी निकाला जाता है, तब जो है आपको जुकाम में बहुत अच्छा लाभ होता है। और ये आपके नाक को एकदम साफ़ कर देता है अंदर तक। देखिएगा, इसको एक नाक से लगाइए और दूसरे नाक से निकालिए। इससे जितना भी कफ इकट्ठा होगा नाक एरिया में, साइनस एरिया में, वो सारा साफ होकर के निकल जाएगा। इसको पहले एक नाक से किया जाता है, फिर दूसरे नाक से किया जाएगा। और इस जो जलनेती का लोटा है, इसके अंदर जो पानी रखा जाएगा वो गुनगुना पानी और सलाइन वाटर रखा जाएगा, यानी कि नमक डाल करके गुनगुने पानी में उसको रखा जाएगा, जिससे कि आपका कफ अच्छे से साफ़ हो जाएगा। थैंक यू।